यूट्यूब से रिंगटोन डाउनलोड करें और सेट करें। क्या करना है, यूट्यूब से कोई मन चाहे रिंगटोन डाउनलोड करें और सेट कर सकते हो। आपको कहना है यूट्यूब से रिंगटोन डाउनलोड करनी, आपको जो चाहे डाउनलोड करने के बाद आपको इधर सेटिंग ऐप ओपन करना है। सेटिंग ऐप ओपन करने के बाद इधर रिंगटोन सर्च करना है। ऊपर ऐसा सर्च ऑप्शन मिलेगा, ये देखो ऐसा सर्च ऑप्शन मिलेगा, इस सर्च ऑप्शन पे क्लिक करना है और इधर रिंगटोन सर्च करना है। रिंगटोन सर्च करने के बाद ऐसे ही इंटरफेस ओपन हो जाएगा। फिर इधर क्लिक करना है फर्स्ट वाले पे क्लिक करने के बाद इधर रिंगटोन पे क्लिक करना है। रिंगटोन पे क्लिक करने के बाद इधर ऑल रिंगटोन पे क्लिक करना है। ऑल रिंगटोन पे क्लिक करने के बाद आपको जो इधर रिंगटोन डाउनलोड की यूट्यूब से डाउनलोड की MP3 में डाउनलोड करना है। MP3 में रिंगटोन डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपको रिंगटोन मिलेगी और इधर सेट कर सकते हो। अभी ये देखो मैंने सेट किया मैंने रिंगटोन।